और मेरे हेलो भाइयों गाइस, तो कैसे हो आप लोग। उम्मीद है कि बढ़िया हो गए। तो मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आ चुका हूँ। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि लंबोर्गिनी की स्किन कैसे फ्री मिलेंगी। लंबोर्गिनी की 3 गाड़ी की स्किन है और इस एक गोल्डन है, एक वाइट है और एक ब्लू है। मेरे को तो काफ़ी अच्छी लगी ब्लू वाली गाड़ी की स्किन, बड़े ही क्लासिक लुक है और तीनों ही बड़ी प्यारी सी कार है। तो आपको फ्री कैसे लगी और कलेक्ट कैसे करना पड़ेगा, मैं आपको सब बताऊंगा इस वीडियो में। तो आइए चलते देखते हैं। और यहाँ से जाओ आप लोग वहाँ पर गूगल पर जाके एक टैप टैप करके ऐप आएगा, उससे आप कोई भी पबजी मोबाइल या कोई भी वर्जन जो भी इंडिया में बैन हो या अदर कंट्रीज़ में बैन होता है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो वहाँ पे जाओगे, पबजी मोबाइल का आएगा, वहाँ पे एक अपडेट आएगा और एक नीचे एक लिंक दी जाएगी उसकी एक नीचे लिंक दी जाएगी। उस लिंक को आप टैप करोगे तो आपको दिख जाएगी एक लिंक, तो उस लिंक पे जाना। फिर वहाँ से आपका डायरेक्ट पबजी ओपन हो जाएगा। फिर वहाँ से आपको ऑप्शन आएगा, एक ऑप्शन पूछेगा कि थ्री कार का ऑप्शन आएगा आपके पास, जिसमें से आपको कोई भी एक कार चूज़ करनी होगी। तो वहाँ से जाके आप ले सकते हैं बिल्कुल फ्री। एंड तो ले चुकी है भाई, बड़ी मस्त ट्रिक है। अब जल्दी से जाके लूट लो आप लोग। ओके बाय। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना।